डे 3 स्टार्ट होता है बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह। हम आज गायरेंगे से मोहल्ले की तरफ जा रहे हैं। ये एक शहर से दूसरा शहर है और हम जो रास्ता ले रहे हैं उसमें एक बहुत फेमस रोड आता है, अटलांटिक रोड। जो लोग नॉर्वे में नहीं रहते हैं, जो बाहर के हमारे व्यूज़ हैं, आप लोग उसको गूगल करके भी देख सकते हैं। दिस इज़ वन ऑफ द ब्यूटीफुल रोड्स कंस्ट्रक्टेड through the mountains or to the sea basically. And it is also known as a dangerous road as well जब weather जो है वो खराब हो। वो इसलिए मैं कह रही हूँ कि आगे हमारा ब्लॉग देखते रहिएगा इंशाल्लाह। तो हम वहाँ पहुँचते ही वहाँ के भी वीडियोस लगाएंगे ऑब्वियसली, एंड एज वी गो अलोंग वीडियो क्लिप्स डालते रहेंगे। आई होप यू गाइज एंजॉय एंड माशाल्लाह हमें इंफॉर्मेशन ज़्यादा ना भी दो तो गूगल भाई साहब हैं, तो अटलांटिक रोड लिख लीजिए और आपको पूरी इंफॉर्मेशन आ जाएगी। तो यस, सो वी हैव बिगन आवर जर्नी एंड we'll keep you updated. Yes, now we are waiting to drive into the boat. The ferry. अब इसमें कोई डायरेक्ट रोड नहीं है अटलांटिक रोड जाने के लिए, तो हम लोग को पहले एक फेरी में जाना है जो कि हम लोग को क्रॉस करवाएगा। उसके बाद फिर हमने मेरा ख्याल है थोड़ा सा और ड्राइव करना है, फिर एक और फेरी पकड़नी है, देन वी विल रीच आवर डेस्टिनेशन इंशाल्लाह। टोटल 3.5 घंटे 3.5 hours फ्रॉम गायरेंगे। तो इसमें 2 फेरीज हैं और बाकी ड्राइविंग है। तो वी आर गेटिंग ऑन टू द फर्स्ट फेरी एंड फॉर द फर्स्ट टाइम विद कार्स, मतलब फेरी में बैठे हैं लेकिन नॉट गाड़ी के साथ। तो इट विल बी अ कूल एडवेंचर इंशाल्लाह। सो लुकिंग फॉरवर्ड टू कीप वाचिंग इट। Keep watching. Say hello for the camera. नजर नहीं आ रहा हमजा सऊद भाई। हेलो। मजा आ रहा है आपको? thumbs up from Fatima और वो रहा
हाँ जी, तो हम लोग आगे हैं, वो पीछे आप देख सकते हैं The Atlantic Road, the famous Atlantic Road that connects somewhere to somewhere, whatever it is. But नहीं, you have to tell them. Atlantic what? The Atlantic Road और Connecting where to? somewhere to somewhere. Somewhere to somewhere. नहीं, मेरा कहने का मतलब है कि ये जो आप पानी देखते हैं, this is the Atlantic Ocean. एंड बस ये नदी पार जाना है, मैं अमेरिका आ जाएगा। यूएसए वो क्या नाम है उसका, बाइडन जो है वो हमारा इंतजार कर रहा है। बस यही तो है जी, हम लोगों ने, मैंने बताया थोड़ा सा कि जी तकरीबन 11 किलोमीटर की ये पूरी वो रोड है और इट इज वर्थ इट। तुम्हारा क्या ख्याल है, कैसा लगा पूरा रास्ता? ओह, इट वाज वंडरफुल, मतलब माशाल्लाह से इट्स एन एक्सपीरियंस जो सबने एक वंस इन अ लाइफ टाइम तो एटलीस्ट कर लेनी चाहिए, बिकॉज दीज आर वन ऑफ दोज प्लेसेस जो हर कोई जाना चाहता है, देखना चाहता है, और जो कि हमारी बकेट लिस्ट में भी। या सो अल्हम्दुलिल्लाह वन ऑफ देम हैज बीन कंप्लीटेड टुडे एंड लेकिन यहाँ याद रखिएगा जो भी कोई आए, यस, रियली कोल्ड, यहाँ कपड़े लेकर आए, मेरी जरा शॉर्ट्स दिखा दें आप। हाँ, ऐसे डोंट बी मी हिम। एंड दूसरी चीज ये कि आज तो फिर भी बेहतर है मौसम, बिकॉज अगर यहाँ आंधी तूफान से आ रही होती है तो फिर उस रोड के ऊपर से पानी गुजर के निकल जाता है। और गाड़ियाँ नीचे। और जी, तो शुक्र है ये नहीं था आज, तो लकीली द वेदर इज काम दो इट्स कोल्ड। यस, विंडी है वो। हाँ, विंडी है, लेकिन इट इज प्लेजेंट एट द सेम टाइम। तो हमने कहा कि छोटी सी एक आप उनको वॉकिंग टॉकिंग भी बता दें, फिर मिलते हैं आगे वाले स्टॉप में। अगले पिक्चर में मिलते हैं। हाँ।